देखिए राहुल को हम लोग गए थे जांच कराने खांसी का। खांसी नहीं था, उसके सामने खो कर दिया है उसके सामने खो कर दिया है, बस क्या पता क्या लिख दिया है हम लोग फाइल लेके जा रहे हैं डॉक्टर। बिल्कुल नहीं खांसा है, उनके सामने में जाकर एक बार खांस उसके सामने जाके खांस दिया है, वो क्या पता क्या लिख दिया इंग्लिश में। अब बोला डॉक्टर को दिखा देना गधा लड़का है, उधर में पहले खोक लेता उधर में खोका नहीं है, अब लास्ट में खोक दिया। अब हम लोग जा रहे हैं यहाँ से, जांच कर लिए और डॉक्टर को दिखाएंगे क्या लिखा हुआ, आप लोगों को ज़रूर बताएंगे। डी ब्लॉक में हम लोग हैं, 4थी मंजिल पे। बेहोशी जांच वाले ना वो लोग देखते हैं जांच, वो आला से चेक करते हैं। आला से चेक कर लिया तो उसके बाद में खो कर दिए, खांस दिया एक बार। तो बोल रहे हैं अभी तो खांसी है, तो बोला मैम नहीं है अभी कैसे खांस दिया, नहीं खांसी नहीं है, कल से नहीं खांसी था इसका। उसके लिए क्या बता आप लोग को। चलिए आप लोग को अपडेट बताएंगे क्या लिखे हैं और डॉक्टर बताएंगे। राहुल की मम्मी आ रही है, देख सकते हैं डी ब्लॉक से हम लोग खाली करेगा, खाली देखिए हम लोग डी ब्लॉक से हम लोग जा रहे हैं। अब राहुल के बेड पे जांच हो गया है बेहोशी का, आप लोग देख सकते हैं। इमरजेंसी वार्ड उधर है, ये राहुल की मम्मी लेके जा रहे हैं। चलिए हम लोग जा रहे हैं, बंद करते हैं थोड़ा आगे ना होने वाले। चलिए इतना समाप्त करते हुए आप लोग कमेंट कीजिएगा।